एक दिन एक किसान खेत जोत रहा था। तभी एक सफेद कबूतर आकर बोला, चलो मिलकर पेड़ लगाते हैं। किसान मुस्कुराया और बोला, बिल्कुल, पेड़ हमारा भविष्य है। दोनों ने साथ मिलकर एक आम का पेड़ लगाया। कबूतर हर रोज चोंच में पानी लाता, किसान मिट्टी ठीक करता। कुछ महीनों बाद पेड़ हरा भरा हो गया और उसमें मीठे आम लग गए। अब वो पेड़ किसान और कबूतर की दोस्ती की पहचान बन गया। फिर कबूतर रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।